साउंड ऑफ वावेल ओ पढ़ेंगे, साउंड ऑफ वावेल ओ। तो पढ़ेंगे डी ओ जी डॉग, DOG डॉग। JOG जॉब, LOG लॉग, FOG फॉग। DOT डॉट, POT पॉट। HOT हॉट, COT कॉट। OX ऑक्स, FOX फॉक्स, BOX बॉक्स। ठीक है, इसको भी आप ऐसे पढ़ेंगे, एक एक वर्ड को 5-5 बार पढ़ते जाएंगे और 5-5 बार अपनी कॉपी में लिखते जाएंगे। TOP टॉप, MOP मॉप, HOP हॉप, SOP सोप, LOCK लॉक, ROCK रॉक, COCK कॉक, KNOCK नॉक। GOAT गॉट, BOAT बोट, COAT कॉट, कोट होता है ना, कोट। गॉट, बोट, कोट। तो इसको भी आप इस प्रकार 5-5 बार लिखते जाएंगे और पढ़ते जाएंगे, लिखते जाना है, पढ़ते जाना है। ठीक है, अब नीचे आएंगे हम। AFROG फ्रॉग, A फ्रॉग, ALOG लॉग, A लॉग, THE द, FROG फ्रॉग, ISH ON THE द, LOG लॉग, द फ्रॉग इज ऑन द लॉग, द LOG log, ISH ON the log is on the cot। ठीक है, इसको आप पढ़ते जाएंगे इसी प्रकार और लिखते जाना है अपनी कॉपी में। इंग्लिश की 4 लाइन कॉपी होती है, उसमें लिखना है और पढ़ते जाना है। थैंक यू।